सोचना पड़ता है रे, कौन सी गाली देने का सोचना पड़ता है मेरे को। हर टाइम ना सोचना पड़ता है भेंचोद कि नया गाली कौन सा दूं। पीछे देखो पीछे। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। माई के चौदह मामो तेरा बहन के 14 महावीर वाला तेरा मैया के 14 वाला।